हेलो दोस्तों, हमारे YouTube चैनल अंकिता स्टडी क्लासेस में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज हम देखते हैं क्लास 12 के हिंदी पाठ 4 नौका विहार। इसके लेखक हैं सुमित्रा नंदन पंत। शांत स्निग्ध ज्योत्सना उज्ज्वल अपलक अनंत नीरव भूतल, सैकत सैया पर दुग्ध धवल तनवंगी गंगा ग्रीष्म विरल। लेटी है श्रांत क्लांत निश्चल तापस बाला गंगा निर्मल, शशिमुख से दीपित मृदु करतल, लहरे उर पर कोमल कुंतल, गोरे अंगों पर सिहर सिहर लहराता तार तरल सुंदर। शांत स्निग्ध तरल या शीतल, ज्योत्सना चांदनी, उज्ज्वल सफ़ेद। यहाँ पर कवि कहता है कि चारों ओर शांत तरल एवं उज्ज्वल चांदनी छिटकी हुई है। अपलक अनंत नीरव भूतल, अपलक एकटक, अनंत जिसका अंत ना हो अर्थात आकाश, नीरव शांत, भूतल धरातल अर्थात धरती। आकाश टकटकी बांधे पृथ्वी को देख रहा है, पृथ्वी अत्यधिक शांत एवं शब्द रहित है। सैकत सैया पर दुग्ध धवल तनवंगी गंगा ग्रीष्म विरल। सैकत सैया, सैकत बालू, सैया सेजिया बिछावन, दुग्ध दूध, धवल सफ़ेद, तनवंगी कृशकाय अर्थात पतली, गंगा ग्रीष्म विरल, ग्रीष्म विरल गर्मी के कारण शिथिल पड़ी हुई। यहाँ पर है ऐसे मनोहर एवं शांत वातावरण में क्षीण धारा वाली गंगा बालू के बीच मंद मंद बहती ऐसी प्रतीत हो रही है मानो कोई छरहरे दुबले पतले शरीर वाला सुंदर युवती लेटी है श्रांत क्लांत निश्चल, जैसे सफ़ेद सैया पर गर्मी से व्याकुल होकर थकी हुई लेटी है। तापस बाला गंगा निर्मल, शशिमुख से दीपित मृदु करतल। तापस बाला तपस्विनी बालिका, निर्मल स्वच्छ पावन, शशिमुख चंद्रमा के समान मुख, दीपित प्रकाशित। यहाँ पर है गंगा के जल चंद्रमा का बिंब झलक रहा है, जो ऐसा प्रतीत हो रहा है जैसे गंगा रूपी कोई तपस्विनी अपने चंद्रमुख को अपने ही कोमल हाथों पर रखकर लेटी है। लहरें उर पर कोमल कुंतल, और छोटी छोटी लहरें उसके वक्षस्थल पर ऐसे प्रतीत हो रही हैं मानो वे लहराते हुए कोमल केस हैं। गोरे अंगों पर सिहर सिहर लहराता तार तरल सुंदर, गोरे अंगों पर सिहर सिहर तारों भरे आकाश की चंचल परछाई गंगा के जल में जब पड़ती है तो वह ऐसे प्रतीत होती है मानो गंगा रूपी तपस्विनी बाला के गोरे गोरे अंगों के स्पर्श से बार बार कांपता तारों जड़ा उसका नीला आंचल लहराता हो। अंचल अंचल सा नीलांबर, और उनका जो आंचल है नीला है। साड़ी की सिकुड़न जिस पर शशि की रेशमी विभा से भर सिमटी है मृदुल मृदुल लहर, और उनकी जो लेटने से साड़ी उनके साड़ी पर सिकुड़न आ गई है, और उनकी जो मृदुल लहर है वो उनकी साड़ी जो है वो मृदुल लहर के समान सिकुड़ गई है। चांदनी रात का प्रथम पहर, चांदनी रात का प्रथम पहर। कवि पंत जी कहते हैं कि वे चांदनी रात का प्रथम पहर है। हम चले नाव लेकर सत्वर, नौका विहार करने के लिए एक छोटी सी नाव लेकर तेजी से गंगा में आगे बढ़ जाते हैं। सिकता की सस्मित सीपी पर मोती की ज्योत्सना रही विचर। सिकता बालू या रेत, सस्मित मुस्कुराती हुई,
यहाँ पर गंगा के तट के सौंदर्य का वर्णन करते हुए कहते हैं कि गंगा का तट ऐसा रम्य लग रहा है मानो खुली पड़ी रेतीली सीपी पर चंद्रमा रूपी मोती की चमक यानी चांदनी भ्रमण कर रही हो। लो पाले चढ़ी उठा लंगर। ऐसे सुंदर वातावरण में गंगा में खड़ी नावों की पालें नौका विहार के लिए चढ़ गई हैं और उन्होंने अपने लंगर उठा लिए हैं। मृदु मंद मंद मंथर मंथर लघु तरड़ी हंसनी सी सुंदर। मृदु मधुर, मंद मंद, धीमी धीमी, मंथर मंथर, धीरे धीरे, लघु तरड़ी छोटी नाव हंसनी सी हंस जैसी सुंदर लग रही है। अब यहाँ से देखते हैं हम। कहने का अभिप्राय यह है कि एक साथ नावें नौका विहार के लिए गंगा तट से खुली हैं। लंगर उठते ही छोटी छोटी नावें अपने पाल रूपी पंख खोलकर सुंदर हंसिनी के समान धीमी धीमी गति से गंगा में तैरने लगी हैं। तिर रही खोल पालों के पर। गंगा का जल शांत एवं निश्चल है जो दर्पण के समान शोभायान है। जल निश्चल जल के सूच दर्पण पर बिंबित हो रजत पुलिन निर्भर। यहाँ से देखते हैं फिर से। तिर रही खोल पालों के भर और धीमी धीमी गति से गंगा में तैरने लगती है। निश्चल जल के सूच दर्पण पर बिंबित हो रजत पुलिन निर्भर। यहाँ पर गंगा का जल शांत एवं निश्चल है जो दर्पण के समान शोभायान लगता है। दोहरे ऊंचे लगते क्षण भर। उस जल रूपी स्वच्छ दर्पण में चांदनी में नहाया रेतीला तट प्रतिबिंबित होकर दुगने परिणाम में प्रकट हो रहा है। काला कांकर का राजभवन सोया जल में निश्चित प्रमन। गंगा तट पर शोभित के राजभवन काला कांकर के राजभवन का प्रतिबिंब गंगा जल में झलक रहा है। पलकों पर वैभव स्वप्न सघन। ऐसे लग रहा है मानो यह राजभवन गंगा जल रूपी सैया पर निश्चिंत होकर सो रहा है और उसकी पलकों पर वैभव स्वप्न सघन और उसकी झुकी पलकों एवं शांत मन में वैभव रूपी स्वप्न तैर रहे हैं। नौका से उठती जल हिलोर। नौका से उठती जल हिलोर। जल हिलोर यानी पानी की लहर। गंगा में नौका विहार करते हुए कवि पंत जी कहते हैं कि नौका चलने के कारण जल में तरंगे उठती हैं। हिल पड़ते नभ के ओर छोर, जिससे जल में प्रतिबिंबित आकाश इस छोर से उस छोर तक हिलता हुआ सा प्रतीत होता है। विस्फारित नयनों से निश्चल कुछ खोज रहे चल तारक दल। विस्फारित जल में पड़ती तारों की परछाई को देखकर ऐसा आभास होता है मानो तारों का दल जल के अंदर के भाग में प्रकाश फैलाकर अपनी आँखें फाड़ फाड़ कर कुछ ढूंढ रहा हो। ज्योतित कर नभ का अंत स्थल हृदय में। गंगा में रहकर उठे उनके जो हृदय है ज्योतित यानी प्रकाशित कर नभ। नभ आकाश का अंत स्थल। हृदय उनका जो प्रकाशित हृदय है वो कैसा है? उनका जो हृदय है वो प्रकाशित है, जिनके लघु दीपों को चंचल अंचल की ओट किए अविरल। ओट का मतलब यानी आड़। अविरल लगातार। यहाँ पर हम कहते हैं कि गंगा में रहकर उठने वाली चंचल लहरें भी अपने आंचल की आड़ में तारे रूपी छोटे छोटे जगमगाते दीपों को छिपाकर फिरती लहरें लुक छिप पल पल प्रतिक्षण लुकती छिपती हुई सी प्रतीत होती हैं। सामने शुक्र की छवि झलमल पैरती परी सी जल में कल। वहीं पास में शुक्र तारे की झिलमिलाती परछाई जल में
किसी सुंदर सी परी की तरह तैरती हुई दिख रही है। रूप हरे कचों में हो ओझल, श्वेत चमकती हुई जल तरंगों में उस परछाई के ओझल होने का दृश्य इतना मनोरम है। लहरों के घूंघट से झुक झुक दसवीं का सस निज त्रियक मुख की कवि को चांदनी से चमकते हुई सुंदर केसों में परी के छिपे जाने का आभास होता है। दिखलाता मुग्ध सा रुक रुक जल में प्रतिबिंबित दसवीं का चांद का तिरछा मुख कभी कभी लहरों की चंचलता में छिप जाता है और तो कभी उठता है। दिखलाता मुग्ध सा रुक रुक और मुग्ध सा रुक रुक कर हमें दिखाता है। जब पहुंची चपला बीच धार, जब चपला नाव, यहाँ पर कवि की नाव जब गंगा के मध्य धार में पहुंचती है, छिप गया चांदनी का कगार, कगार किनारा, तो वहाँ से चंद्रमा की चांदनी में चमकते हुए रेतीले तट स्पष्ट दिखाई देने लगते हैं। दो बाहों से दूरस्थ तीर धारा का क्रस कोमल शरीर, तो कवि को दूर से दिखते दोनों किनारे ऐसे प्रतीत हो रहे हैं आलिंगन करने को अधीर, जैसे वे व्याकुल होकर गंगा की धारा रूपी नायिका के पतले कोमल शरीर का आलिंगन करना चाहते हों। अति दूर क्षितिज पर विटप माल लगती भ्रू रेखा सी अराल, यहाँ पर है दूर क्षितिज पर कतारबद्ध वृक्षों को देख ऐसा लग रहा है अपलक नभ नील नयन विशाल, मानो वे नीले आकाश के विशाल नेत्रों की तिरछी भौहें हैं और धरती को एक टेक निहार रहे हैं। माँ के उर पर शिशुसा समीप सोया धारा में एक द्वीप, और यहाँ पर ऐसा प्रतीत कवि आगे कहते हैं कि पास द्वीप जो लहरों के प्रवाह को विपरीत दिशा में मोड़ रहा हो, और गंगा की धारा के मध्य स्थित उस द्वीप को देख कवि को ऐसा आभास हो रहा है जैसे कोई छोटा सा बालक अपनी माता की छाती से लगकर सो रहा हो। उर्मिल प्रवाह को कर प्रतीप, वही गंगा नदी के ऊपर एक पक्षी उड़ते देख कवि सोचने लगता है, वह कौन विहग है, वह कौन सी पक्षी यह कौन सी चकवा है, क्या विकल कोक उड़ता हरने निज विरह शोक, जो भ्रमवश जल में अपनी ही छाया को चकवी समझ उसे पाने की चाह है। छाया की कोकी को विलोक, उसे पाने की चाह हो, अपनी ही परछाई को उसको पाने की ही चाह हो। पतवार घुमा अब प्रतनु भार, और बीच धारा में पहुंचने पर अथाह जल होने के कारण नाव के भार स्वाभाविक रूप से कभी आ जाती है। इस धार पर पंत जी कहते हैं, पतवार घुमा अब प्रतनु भार, कि जब मेरी नाव गहरे पानी में धारा के मध्य जा पहुंची और उसका भार अत्यधिक कम हो गया। पतवार घुमा अब प्रतनु भार, नौका घूमी विपरीत धार, तब मैंने पतवार को घुमाकर नाव को धारा की विपरीत दिशा में मोड़ दिया। नौका घूमी विपरीत, डांडों के चल करतल पसार, भर भर मुक्ता फल फेन स्फार। पतवारों के चलने से जल में काफ़ी मात्रा में झाग उत्पन्न हो रहा है। इस दृश्य को देख कवि को ऐसा आभास होता है बिखराती जल में तारहार, जैसे पतवार अपनी हथेलियों को फैलाकर उनमें झाग रूपी मोतियों को भर भर कर तथा तारों रूपी मालाओं को तोड़ तोड़ कर जल में बिखेर रही है। चांदी के सांपों सी रल मल नाचती रश्मियाँ जल में चल। पतवारों के चलने के कारण नदी के शांत जल में उठने वाली लहरें चांदी के सांपों से चमकती हुई आगे की ओर रेंगती हुई प्रतीत हो रही हैं।
रेखाओं सी खींच तरल सरल, और चंद्रमा की किरणें लहरों पर पड़कर इस प्रकार नृत्य करती हुई दिख रही हैं। लहरों की लतिकाओं में खिल सौ सौ शिशु शशि सौ सौ उड़ झिलमिल, जैसे बहते हुए जल में असंख्य सीधी रेखाएं खींची हों। एक साथ उठती बहुत सी लहरों की लतिकाओं में खिल सौ सौ शशि सौ सौ उड़ झिलमिल, और एक साथ उठती बहुत सी लहरों में एक ही चंद्रमा सौ सौ चंद्रमा, एक एक तारा सौ सौ तारे बनकर झिलमिला रहे हैं। फैले फूले जल में फेनिल, उन्हें देख ऐसा आभास होता है जैसे गंगा रूपी खेत में लहरों रूपी लताएं फूल रही हैं, फल फूल रही हैं। अब उथला सरिता का प्रवाह लग्गी से ले सहज था। किनारे की ओर लौटते हुए कवि कहते हैं कि नदी की गहराई कम होने लगी है। हम बाढ़े घाट को सहोत्साह, हम लग्गी। अब उथला सरिता का प्रवाह लग्गी से ले सहज उठा। किनारे की ओर लौटते हुए कवि कहते हैं कि अब नदी की गहराई कम होने लगी है और हम लग्गी से पानी की गहराई अनुमान लगाते हैं। हम बढ़े घाट को सहोत्साह और लगाते हुए अत्यंत उत्साहित होकर घाट की ओर बढ़े जा रहे हैं। ज्यों ज्यों लगती है नाव पार, ज्यों ज्यों लगती है नाव पार, जिस प्रकार धारा निरंतर बहती चल रही है, उर में अलौकित सत विचार। आगे बह चुके जल का स्थान पीछे जल ले लेता है। इस धारा सा ही जग का क्रम, शाश्वत इस जीवन का उद्गम। उसी प्रकार जीवन का बहाव भी निरंतर जलधारा के समान ही जीवन का विस्तार शाश्वत है। शाश्वत है गति शाश्वत संगम। जीवन का क्रम धारा की तरह कभी कभी टूटने वाला क्रम है। शाश्वत है गति शाश्वत संगम। कवि पंत कहते हैं कि आकाश का यह विस्तार शाश्वत है। चंद्रमा चांदी जैसी हंसी अर्थात चांदी भी स्थायी है। शाश्वत नभ नीला विकास, शाश्वत शशि का यह रजत हास। हम यहाँ से फिर से देख लेते हैं। इस धारा सा ही जग का क्रम, शाश्वत इस जीवन का उद्गम। जीवन का क्रम धारा की यहाँ से देखते हैं फिर से। इस धारा सा ही जग का क्रम, शाश्वत इस जीवन का उद्गम। उसी प्रकार जीवन का बहाव भी निरंतर है। जलधारा के समान ही जीवन का विस्तार शाश्वत है। शाश्वत है गति शाश्वत संगम। जीवन का क्रम धारा की तरह कभी कभी टूटने वाला क्रम है। शाश्वत नभ का नीला विकास, शाश्वत शशि का यह रजत हास। कवि पंत कहते हैं कि आकाश का यह विस्तार शाश्वत है। चंद्रमा की चांदी जैसी हंसी अर्थात चांदनी भी चिरस्थायी है। शाश्वत लघु लहरों का विलास, लहरों का ऐश्वर्य भी निरंतर बना रहता है। हे जग जीवन हे कर्णधार, चिर जन्म मरण के आर पार। कवि कहता है कि संसार की जीवन रूपी नौका को चलाने वाले ईश्वर जीवन की गति में जन्म एवं मृत्यु का शाश्वत कर्म बनाए रखते हैं। शाश्वत जीवन का नौका विहार, जीवन रूपी नौका का विहार निरंतर होता रहता है। मैं भूल गया अस्तित्व ज्ञान, जीवन का यह शाश्वत प्रमाण। कवि कहते हैं कि चिंतनशील होकर मैं अपने अस्तित्व का सत्ता का ज्ञान भूल गया हूँ। करता मुझको अमरत्व दान, और जीवन की शाश्वतता का धारा रूपी यह शाश्वत प्रमाण मुझे अमृत प्रदान करता है।